दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव पृथ्वी की सबसे रहस्यमयी और एडवेंचरस जगहों में से एक है। आज जानेंगे कुछ ऐसे फैक्ट्स जो आपके होश उड़ा देंगे। नॉर्थ पोल पर जमीन नहीं होती। हाँ, आपने सही सुना, यह सिर्फ तैरती हुई बर्फ की मोटी परत है। यहां सूरज साल में सिर्फ 2 बार उगता और डूबता है, यानी 6 महीने लगातार दिन और फिर 6 महीने रात। यहां कोई टाइम जोन नहीं होता, मतलब आप किसी भी टाइम जोन को फॉलो कर सकते हैं। नॉर्थ पोल पर पोलर बियर पाए जाते हैं, लेकिन साउथ पोल पर एक भी नहीं। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से नॉर्थ पोल की बर्फ तेजी से पिघल रही है, जिससे समुद्र का जलस्तर बढ़ रहा है। ऐसे ही और मजेदार फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।